तो ये आज हम यही वाली वीडियो बनाने वाले। आपने देखा इन्होंने कैसे स्किटल पॉपकॉर्न बनाया और इनको 9.2 मिलियन लाइक्स है। तो मुझे भी ना भारतवासियों आपसे बहुत ज्यादा आशा है कि आप मुझे इतने ही लाइक और इतना ही प्यार दोगे। भारतवासी की जिस देश से आप सब मेरी वीडियो देख रहे हैं, मेरे को पता है कि आप मुझे उतना प्यार दोगे यार। तो उनके जैसा मैंने भी प्लास्टिक बैग में स्किटल्स और तेल डाला, बट मेरा उनके ऐसा फूटा नहीं, तो हाथ से मुझे डालना पड़ा। उसके बाद थोड़े पॉपकॉर्न डाला, अच्छे से मिक्स किया और बस आज फिर मैं आपको 5 सेकंड दे रही हूँ, मुझे बताना कि ये इसका कलर चढ़ेगा या नहीं। मैं तो हाँ के साइड में, आप बताना। तो चीटिंग मत करना यार, 5 सेकंड के अंदर ही बताना। तो देखो यार, हमारे पॉपकॉर्न ना मतलब तड़प के बाहर आने की कोशिश करें, इतना तड़प रहे थे जितना मैं आप लोगों के लाइक और सब्सक्राइब के लिए